हेलो फ्रेंड्स, 5 रुपए में अगर 5,000 रुपए की हम सेविंग कर पाएं तो इससे बेहतर कोई बात नहीं होगी। और अगर हम इसको राज ना रखते हुए सबको बता दें तो ये उससे भी ज़्यादा अच्छा होगा। तो अगर इस वीडियो से आप लोगों को कुछ फ़ायदा मिलेगा तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ताकि ऐसी प्रॉब्लम कभी उनके साथ आए तो 5,000 रुपए नहीं, सिर्फ 5 रुपए लगाएं। तो आज की जो वीडियो है वो है हमारे टीपी सेंसर के ऊपर। सेंसर काम क्या करता है? न्यूट्रल की पोजीशन को ECU को बताता है कि अभी ड्राइवर ने इतना एक्सीलेटर दबाया हुआ है और अभी इतनी पावर चाहिए। गाड़ी में क्या प्रॉब्लम थी, क्यों इसको खोला, नीचे वीडियो का लिंक दिया हुआ है, उस वीडियो को देख के आप समझ जाएंगे। ये है थ्रोटल बॉडी और ये इस गाड़ी की है, गाड़ी है वैगनआर। और यहाँ पे लगा होता है हमारा टीपी सेंसर, ये रखा हुआ है टीपी सेंसर। टीपी सेंसर जैसे ही थ्रोटल प्रेस होता है ये मूव होगा और इसकी इंफॉर्मेशन काम होता है सिर्फ उसको पहुँचाना। देखने में ऐसा लगता है कि सेंसर, सुनने में लगता है कि सेंसर बहुत सेंसिटिव होगा, ज़रा सा भी कुछ हो गया तो ख़राब हो गया जी, अब तो नया ही डालना पड़ेगा। लेकिन आज इस सेंसर को मैं रिपेयर करूंगा और सेंसर में है क्या मैं आपको दिखा दूं। ये है वो सेंसर, ठीक है। ये 3 पिन का सेंसर है और ये रेजिस्टेंस टाइप सेंसर है। रेजिस्टेंस टाइप जो सेंसर होते हैं इतनी जल्दी ख़राब नहीं होते, इसको रिस्टोर कर सकते हैं हम। रिस्टोर करने के लिए देखिए मेरे पास इलेक्ट्रॉनिक स्प्रे एडल्यूब का लिया है मैंने। इससे मैं इसको क्लीन करूंगा और कौन से एरिया को क्लीन करूंगा, इसकी इंटरनल रेजिस्टेंस को क्लीन करूंगा। हुआ क्या है इसमें सेंसर में, ये जो सेंसर है ये आपको दिखाऊं, यहाँ से टूट गया है। ये इस तरह से ये है टूटा हुआ, ये हैं इसके कनेक्टर्स। अब देखने में लग रहा होगा कि ये सेंसर तो किसी भी तरह नहीं चल सकता कि टूट गया। इसको भी हम रिपेयर करेंगे और रिपेयर हो जाएगा सक्सेसफुली, क्योंकि ये देखिए इसके अंदर आपको दिख रहा होगा, एक मिनट रोशनी की थोड़ी सी कमी है। ये देखिए ये इसके अंदर आपको दिख रहा होगा 3 कनेक्टिंग पॉइंट है और ये जो पॉइंट है ये पॉइंट ही रेजिस्टेंस है और ये कार्बन प्लेटेड होते हैं। कभी आपने इलेक्ट्रॉनिक्स के बोर्ड वगैरह देखे होंगे तो एक प्रीसेट आता था, प्रीसेट रेजिस्टेंस पहले वाले टाइम पे आता था। उसको ऐसे स्क्रू ड्राइवर से गोल से डाल के और उसको ऐसे हम घुमाते थे तो रेजिस्टेंस वैल्यू कम या ज़्यादा होती थी। कई चीज़ों को सेट करने के लिए वो काम में आता था। बहरहाल एक एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ मैं। तो सेम वही चीज़ है इसके अंदर, देख रहे हैं, सेम वैसा ही है। और एक सबसे अच्छा एग्जांपल इसके लिए आप लीजिए, जो पहले स्टीरियो म्यूज़िक सिस्टम वगैरह आते थे ना, उसका वॉल्यूम बटन ऐसे घुमाने वाला होता था। तो घुमाने वाला जो वॉल्यूम बटन होता है उसमें ऐसा ही प्रीसेट रेजिस्टेंस लगा हुआ होता था। सेम वही इसके अंदर भी लगा हुआ है। और ये जो पिन्स हैं, ये पिन सिंपल यहाँ पे कहीं शोल्डर नहीं रहती हैं, ऐसा नहीं कि शोल्डर की हुई होंगी, ये सिर्फ यहाँ पे टच होने से ही कनेक्टिविटी को ट्रांसफ़र कर सकती हैं। अब ये बेसिक कॉन्सेप्ट हमको पता है तो हमें पता है कि ये सेंसर बिल्कुल रिपेयर हो जाएगा। हमें करना क्या है, सिंपल थोड़ा सा इस पिन को हल्का सा ट्रैक्शन नीचे की तरफ देना है, थोड़ा थोड़ा, ताकि कनेक्टिविटी बेहतर हो पाए। कहीं ऐसा ना हो अंदर जुड़ने के बाद कनेक्टिविटी ना आए। तो ये इस तरह से और ये लास्ट इस तरह से थोड़ा थोड़ा मैंने तीनों को नीचे कर लिया। अब मुझे करना क्या है, इसको करना है क्लीन करने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ इलेक्ट्रॉनिक स्प्रे। ये स्प्रे लिया मैंने, शेक किया और अच्छे से अंदर भी डाल देंगे, इससे कुछ ख़राब नहीं होने वाला ये। और ये स्पेशली इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स के लिए बना हुआ है, कनेक्टिविटी को बेहतर करेगा। ये बीच में जो भी कार्बन या सल्फ़र वगैरह जो भी डिपॉजिट होगा उसको हटाएगा। एक बार ये पिन्स को भी हम क्लीन कर लेंगे। जो सरफेस मुझे जॉइंट करना है उसको भी क्लीन करूँगा। अब एक बार इसको होने देंगे हम ड्राई, अच्छे से ये ड्राई हो जाएगा। अब ये टोटली देख रहे हैं क्लीन हो गया, जितना भी क्लीनर था वो वेपोरेट हो गया और ये सरफेस भी साफ़ हो गया। अब यहाँ से हमको क्या करना है, सिंपल एक फेविक्विक ली है 5 रुपये वाली, इसको खोलूँगा और ये जो पिन्स हैं ये ऑलरेडी मैंने इसको हल्का सा नीचे की तरफ कर दिया है ताकि ये कनेक्टिविटी में कोई इशू ना आए। तो अब पहले इस एरिया पे मैं फेविक्विक को अप्लाई करूँगा और जैसे ही फेविक्विक लगानी है तुरंत वहाँ पे रखना है। पहले आप सेट करके देख लीजिए, जैसे कि ये सेटिंग है यहाँ ऐसे आ रही है, ऐसा ना हो कि लगाने के बाद फिर दोबारा हटाना पड़े। और ये जो फेविक्विक लगा रहे हैं हम, ये सिर्फ एक सेटअप के लिए लगा रहे हैं, एक फिक्स करने के लिए। मेन ट्रिक जो है अभी इसके आगे मैं अभी आपको बताता हूँ कैसे इसको हम बनाएंगे। आप चाह के भी उसको तोड़ नहीं सकते, यानी इतना मजबूत इसको हम बना देंगे।
आप चाहोगे भी इसको तोड़ना हाथ से कोशिश करके तो तोड़ तो नहीं सकते कम से कम। इस तरह से इसको प्रेस करेंगे अंदर और नीचे की तरफ, देख रहे हैं बिल्कुल जॉइंट फिक्स हो गया। अब थोड़ी देर इसको दबा के तो रखेंगे ही, साथ में थोड़ा सा फेविक्विक यहाँ से भी डालूंगा मैं। और इसके बाद जो मैं काम करने वाला हूँ वो काम आपको सिर्फ यही नहीं, आपको आगे भी हमेशा काम आता रहेगा, कई जगह पे काम आएगा, और वो एक यूनिक चीज़ है। अब करीब 1 मिनट तो कम से कम इसको ऐसे ही दबा के रखेंगे, बीच में छोड़ के ट्राई नहीं करेंगे। अभी देखिए ये हो गया फिक्स, लेकिन इसको हमें और मजबूत करना है ताकि कहीं ऐसा ना हो कनेक्टर लगाते समय या कभी ऐसा हो ये टूट जाए। तो मैंने उसके लिए लिया है कॉटन का कपड़ा, इसको थोड़ा सा फोल्ड किया, एक बार और फोल्ड किया, ऐसा बना दिया इसको। अब ऐसा बनाने के बाद इसको फिक्स करना है हमें यहाँ। ये जो होगा एक तरह से पूरा वेल्ड हो जाएगा और इसकी मजबूती बहुत ज़्यादा, इस तरह से हल्का सा इस तरह से पकड़ा मैंने। और अब मुझे क्या करना होगा, फेविक्विक पहले मैं डालूंगा यहाँ कॉर्नर पे, देखेंगे थोड़ा सा धुआं उठेगा यहाँ से जैसे ही मैं डालूंगा। इसको दबाते जाऊंगा, यहाँ डालते जाऊंगा, इसको दबाऊंगा, यहाँ डालूंगा। और इस तरह से जो सेंसर रिपेयर हो रहा है, बिल्कुल भी दिमाग में आप ये मत रखना कि ये बाद में कभी प्रॉब्लम करे। प्रॉब्लम अब गाड़ी रहने तक नहीं करेगा। और इस तरह से मैंने कई गाड़ियों के कई पार्ट को रिपेयर किया है। जैसे ये सेंसर किया, इसी तरह से और सेंसर भी रिपेयर किया, साथ में गाड़ी के बम्पर भी इस तरह से मैंने रिपेयर किए। कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो भी बनाई थी, आज से करीब 2 साल पहले, बहुत पहले की बात है। वो गाड़ी आज तक चल रही है, वहाँ से वो जॉइंट अभी तक टूटा नहीं है। तो फाइनली ये सेंसर बिल्कुल रिपेयर हो चुका है और ये बहुत हार्ड हो गया। अब हम इसमें कुछ भी करते हैं तो ये कहीं से कहीं तक टूटने के चांस इसके हैं नहीं। छोटी सी वीडियो थी, अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, कुछ आपको फ़ायदा मिला हो तो लाइक ज़रूर करके जाइएगा। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।